गाइस, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें। आज हम लेके आए हैं आपके लिए डोरेमोन बबल मशीन। ये लेट्स प्ले ठीक है, इनमें लेट्स प्ले ठीक है। अब हम इसे खोलेंगे ना। ये येलो कलर में गिवन है, इसके लेग्स ऑरेंज कलर्स में इसके एयर ऑरेंज रेड है ठीक है। अब हम इसे खोलेंगे। जैसा कि हमने बताया आपको, ये येलो कलर में गिवन है ठीक है। इसका फेस वाइट है, इसकी आईज वाइट एंड ब्लैक। ये बुलबुले डालने वाला है ठीक है। ये 3 सेल्स डलते हैं, ये बटन ऑन करने वाला। अब हम इसे डालेंगे, सेल डालेंगे। ये सेल डल गए ठीक है। अब हम इसे बंद कर दिया ठीक है। अब हम इसे ऑन करेंगे। टूट जाएगा तो ये टूट जाएगा। अब हम इसमें बुलबुले डालने लगे हैं। ये देखें, ये हैं बुलबुले, ये डल गए ठीक है। अब हम इसे ऑन करते हैं।